आज मैं आया हूँ आणिया गांव, और आणिया गांव जो ओशे विधानसभा क्षेत्र में है, और यहाँ पे अभी 2023 में जो विधानसभा के चुनाव आ गए हैं, ज़ोरों शोरों से तैयारी चल रही है। तो मैं आया लोगों से मिल रहा हूँ और लोगों की क्या भावना जानूँगा आप तक पहुँचाने के लिए आर के मीडिया के माध्यम से। और अटे अपने ओशे विधानसभा में भेरजी भी लड़ रही है बीजेपी हूँ, और हाँ मैं दिव्या जी मदेरणा है लारे भी दिव्या जी जितुड़ा। तो अपन क्या काम हुआ अटे? दिव्या जी का पहले इसमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा था और काम भी अच्छा किया था दिव्या जी ने। और इस बार भी और दिव्या जी का सपोर्ट करेंगे और आने की संभावना है। मतलब कहने का मतलब दिव्या जी जीतने की संभावना है? हाँ जी बिल्कुल जी। तो काम केड़ो हुई आप? काम बहुत अच्छा कर रखा था दिव्या जी ने, जो भी काम किया था और जनता के हित में भी काम किया था, और हर व्यक्तिगत जिसने भी सपोर्ट किया उन्होंने सबका काम किया था और अच्छी प्रयास। और पानी को अपन जकी कहीं व्यवस्था पीली टंकी बनाई क्या हर जगह बनाई? तो आप रही बनाई? हाँ हमारे भी एक मगरन नगर में दे रखी है पानी की टंकी। अच्छा, और लाइट की क्या व्यवस्था है? लाइट की बहुत अच्छी व्यवस्था। और सड़क बनी आप गटे? हाँ बनी रखी है, लगभग 3-4 किलोमीटर सड़क बन रखी है। अच्छा हाँ। तो कहने का मतलब है आप दिव्या जी खुश हो? बिल्कुल जी। और आगे भी दिव्या जी देखना चाहो? बिल्कुल बिल्कुल, एक बार फिर से। बिल्कुल बिल्कुल पूरा तन मन दिव्या जी? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा दिव्या जी आप हूँ हर आदमी मिले हर कौम हूँ? हाँ जो भी है उनका ना सपोर्ट रहता है, और कौन जो भी काम करते हैं वो। आप भी दिव्या जी हूँ? यस हाँ दिव्या जी को चाहते हैं। दिव्या जी खाता हो? हाँ और बढ़िया दिव्या जी करे जटे। और रोज हम खूब विधानसभा में इस बार काम होया। अच्छा दिव्या जी कहने मतलब सरकार में बहुत बढ़िया काम करे, तो अपन आटे काम करो हो? बढ़िया है, रोड पानी व्यवस्था लाइट वगैरह सब बढ़िया है। अच्छा बहुत बढ़िया। दिव्या जी पूरा खुश हो? खुश है एकदम। तो इन बार दिव्या जी नटो अपन कितना वोट मिली आणिया तापू? हाँ हम लमसम 2500 प्लस वोट मिल जाएगा। दिव्या जी 2500 प्लस मिल रही है? हाँ खिंदाखोर पंचायत हाँ ना कहना मतलब बहुत बढ़िया है दिव्या जी के प्रति। हाँ बढ़िया। लोगों की क्या भावना है दिव्या के प्रति? क्या बड़े भी पाचा जीते तो? दिव्या जी 100% है। खिंदाखोर पंचायत से क्या है ना ओशिया में एक बार फिर से आपको देखने के लिए मिलेंगे। अच्छा दिव्या जी के पूरा लोगों के प्रति केड़ो काम है? क्या मिलनो जुलनो जो भी है ना मिलना जुलना उनका अच्छा है। अच्छा और जो भी है ना जिसने बोला है उनका काम किया है। अच्छा तो आगे भी आप उम्मीद आई चाहो कि हमारी सरकार बने? बिल्कुल बिल्कुल, इस बार भी एक बार फिर से दिव्या जी को सपोर्ट में है और आएंगे। बिल्कुल पूरा आणिया तापू में बढ़िया मॉल है? हाँ बढ़िया एकदम बिल्कुल अच्छा माहौल है। अच्छा लोगों को मिलनो चालनो कोई काम हुए तो आवे दिव्या जी? बिल्कुल आवे। और आपको काम भी बढ़िया चले? हाँ जोरदार करने मतलब दिव्या जी हाथ है पूरा अटे एकदम फुल आणिया तापू में फुल सपोर्ट ही? फुल सपोर्ट। बहुत बहुत धन्यवाद। आर के मीडिया के साथ आप बने रहिए। मैं आर के मीडिया यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और फॉलो करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।